दोस्तों, आज मैं आपको ब्लटा ओरिएंटालिस होम्योपैथिक औषधि के बारे में बताने जा रहा हूं, जो दमा तथा अन्य सांस संबंधी रोगों के लिए रामबाण दवा के रूप में जानी जाती है। पर बहुत कम लोगों को पता है कि यह दवा कॉकरोच से बनाई जाती है। इस दवा के आविष्कार के पीछे भी एक कहानी है जो मैं किसी अन्य वीडियो में विस्तार से बताऊंगा। आइए जानते हैं इस दवा के गुणों के बारे में। ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि का प्रयोग अनेक प्रकार के रोगों में किया जाता है, परंतु यह औषधि दमा, सांस संबंधी परेशानी तथा खांसी में विशेष रूप से लाभकारी है। इस औषधि का प्रयोग दमा रोग व सांस नली की सूजन में करने से दमा व सूजन दूर होती है। सांस नली की सूजन और फेफड़ों की टीबी को ठीक करने के लिए तथा खांसी आने व सांस लेने में परेशानी होने पर ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि का प्रयोग करने से रोग दूर होते हैं। मोटे व्यक्ति में होने वाले रोग में ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि के प्रयोग से लाभ अधिक तेजी से होता है। खांसी के साथ पीव जैसा श्लेष्मा की अत्यधिक मात्रा निकलने पर ब्लाटा ओरिएंटालिस का प्रयोग करने से लाभ मिलता है। सांस नली की जलन तथा सांस रोकने के साथ ही खांसी का आना, टीबी रोग तथा अधिक मवाद बनने पर ब्लाटा ओरिएंटालिस का प्रयोग कर रोग को ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, आइए जानते हैं शरीर के विभिन्न अंगों में उत्पन्न लक्षणों के आधार पर ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि का उपयोग कैसे किया जा सकता है। पहला लक्षण सांस संस्थान से संबंधी लक्षण है। ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि का प्रयोग दमा रोग में अधिक लाभकारी है। दमा रोग अधिक बढ़ जाने या शुरुआती अवस्था में ही ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि की निम्न शक्ति का प्रयोग करने से अत्यंत लाभ होता है, परंतु अधिक पुराने दमा रोग में उच्च शक्ति वाली ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि का प्रयोग किया जाता है। यह औषधि सांस नली में होने वाले सूजन, खांसी, सांस लेने में परेशानी आदि में लाभकारी होता है। पीप जैसा बलगम आने पर और दम घुटने की आशंका बने रहने से सांस रोगों के लक्षणों में भी ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि का प्रयोग करने से लाभ मिलता है। इस दवा के अन्य लक्षणों में रात के समय, बरसात के मौसम में तथा लेटने पर रोग के लक्षणों में वृद्धि होती है। अगर इन सभी लक्षणों के आधार पर इस दवा का उपयोग किया जाए तो रोगी को निश्चित ही लाभ मिलता है। कोई भी होम्योपैथिक दवा वास्तव में तब लाभ करती है अगर उसकी मात्रा व पोटेंसी का सही तरीके से इस्तेमाल किया गया हो। ब्लाटा ओरिएंटालिस औषधि के मूलार्क से लेकर 200 शक्ति का प्रयोग किया जाता है। रोग के दौरान निम्न शक्तियों का प्रयोग बेहोशी जैसी स्थिति उत्पन्न होने पर तथा खांसी के लिए उच्च शक्तियों का प्रयोग किया जाता है और रोग ठीक होने पर औषधि का प्रयोग बंद कर दिया जाता है। दोस्तों, अगर आपको होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे इस चैनल होम्योपैथिक इन्फॉर्मेशन को आज ही सब्सक्राइब कीजिए और इस लाल रंग के बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपके पास हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके।